वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ सैमसंग गैलेक्सी M21। ये रहा बॉक्स सैमसंग की तरफ से। ये नया फ़ोन है सैमसंग गैलेक्सी M21 का ब्रांडिंग। चलिए बॉक्स कंटेंट देखने से पहले एक लाइक कर ही दीजिए आप लोग। ये रहा फ़ोन सैमसंग। बूट कर लेते हैं हम लोग। तो सैमसंग गैलेक्सी M21 का ब्रांडिंग आ चुका है। Type-C केबल और 15 वाट का फास्ट चार्जर है ये सैमसंग की तरफ से। इसको चार्ज होने में, इसको 6000 का बैटरी है तो इसको चार्ज होने में दो ढाई घंटा लग सकता है। तो इस जल्दी से देख लेते हैं फ़ोन की तरफ आ गए। फ़ोन का इंटरफेस ये One UI आता है इसमें सैमसंग में। सेटिंग में जाते हैं, अबाउट फ़ोन सैमसंग गैलेक्सी M21। सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन सैमसंग का One UI है। One UI 2.0 वर्जन एंड्रॉयड 10 इसमें मिल जाता है आउट ऑफ बॉक्स। 4GB रैम और 64GB इंटरनल स्टोरेज है। उसमें से 49GB आपको अवेलेबल मिलेगा। चलिए सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है। पीछे ओवरव्यू को देख ले, ये पावर वॉल्यूम अप एंड डाउन बटन, पावर बटन है। और ये स्पीकर, Type-C चार्जिंग केबल का जैक और 3.5mm जैक। और सिम इजेक्शन टूल है ये। दो सिम, एक मेमोरी कार्ड लगेगा इसमें। ट्वेंटी मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, 8 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा, 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा। यहाँ पे फ्लैश लाइट है। इसमें 3 कैमरा, यहाँ पे फिंगरप्रिंट है। सैमसंग की ब्रांडिंग। डिस्प्ले क्वालिटी बहुत अच्छा है सैमसंग में। ये वीडियो एक्सपीरियंस क्वालिटी इतना बढ़िया है ना इस फ़ोन का, पूछिए नहीं। ये साउंड क्वालिटी this time, nothing is out of line. You know I'm wasted thinking about it. You got it right this time, nothing is out of line. ये देखिए फिंगरप्रिंट देख सकते हैं कितना जल्दी खुल जाता है। टच किया खुल गया, टच किया खुल गया। अब फेस अनलॉक चेक करते हैं, इसका फेस अनलॉक कैसा है देखते हैं।
देखिए यहाँ पे खुल चुका है, लेकिन ये बहुत लेट से खुल रहा है। इसका मतलब देख सकते हैं आप लोग, ये प्री इंस्टॉल ऐप है। नेटफ्लिक्स मिल जाता है प्री इंस्टॉल, माइक्रोसॉफ्ट का ऐप मिल जाते हैं यहाँ पे, ऑफिस मोबाइल, वन ड्राइव, लिंक्डइन, आउटलुक, सैमसंग का भी मिल जाता है इसमें। सैमसंग का गेम लॉन्चर है इसमें, सैमसंग मेंबर है, फेसबुक है प्री इंस्टॉल, और स्नैपचैट है। हाँ, सर्च करके भी निकाल सकते हैं आप लोग। प्राइम मेंबर्स, प्राइम वीडियो अमेजोन की तरफ से। हाँ जी, नेटफ्लिक्स देख लीजिए आ चुका है। इसमें बहुत honestly